अधावन प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। अधावन आपको किसी ने दिल से याद किया है, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाएं। अधावन समवन इज़ कॉलिंग यू। अधावन आपको कोई शिद्दत से याद कर रहा है, कृपया अपना फ़ोन उठाएं। हेलो अधावन, वेलकम टू माय चैनल। आपको कैसी लगी वीडियो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर आप भी अपने नाम की रिंगटोन बनवाना चाहते हैं जैसे कि अधावन नाम की रिंगटोन थी, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मुझे कमेंट बॉक्स में भी बता दीजिएगा।